बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे सामीन और नाज़रीन अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं डॉक्टर शाहद बशीर। आज मैंने आपके सामने जो बात रखने जा रहा हूं वो है खांसी के मर्ज़ के बारे में। खांसी हमारे माशरे में एक आम सी बीमारी है। इसकी दो अक़साम हैं, एक बलगमी खांसी और एक खुश्क खांसी। इसको मैंने आपसे जो बताना है, जो चीज़ गोश गुज़ार करनी है, वो चंद घरेलू टोटके हैं। अगर उसको इस्तेमाल किया जाए तो ये खांसी ख़त्म हो सकती है। खांसी जो है बलगमी खांसी, ये बलगमी मजाज वाले जो लोग हैं ये उनको ज़्यादातर होती है। ख़ास तौर पर ये जो गर्द वगैरह उड़ती है उसमें से लोग गुज़रते हैं, या ये जो आप कोल्ड ड्रिंक पीते हैं इससे कुछ चेस्ट इन्फेक्शन हो जाती है, और जो चेस्ट की नालियां हैं, जो सीने की नालियां हैं, उसमें सोजिश हो जाती है, जिसकी वजह से इसमें ये बलगम बनती है। और जो खांसी है फिर उसका रद्द अमल है। अगर खांसी ना होगी तो ये बलगम नहीं निकलती। अगर बलगम ऐसे ही फंसी रहे, बनती रहे, बाहर ना निकले तो ये सांस लेना मुश्किल हो जाएगा, तो दमे की शक्ल इख्तियार कर जाएगी। दायमी नज़ला, गर्मी, खुश्की, सर्दी का लग जाना, नींद बढ़ापे में रतूबत की ज़्यादती की वजह से ये खांसी हो जाती है। इसकी जो कुछ अलामात हैं वो सीने की हड्डी के नीचे ख़राश होती है, सांस जो है तंग होकर आता है, जिससे बार बार खांसी आती है। रात को सोते उठते वक्त इसका ज़ोर होता है। 4 चीज़ें हैं, 4 टोटके, घरेलू टोटके, अगर उसको आप इस्तेमाल करेंगे तो ये खांसी ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। अमरूद को आग में भून कर खाने से बलगमी खांसी का ख़ात्मा हो जाता है। ये बड़ा आसान सा काम है। अमरूद को लोए और उसको आग में भून कर खाएँ, ये बलगमी खांसी जो ख़त्म हो जाएगी। मूंग 1 हिस्सा, अनार के छिलके 2 हिस्सा मिलाकर पीस लें। इसके 1/4 चम्मच में आधा चम्मच शहद शामिल करके रोज़ाना 3 बार चाटने से खांसी ख़त्म हो जाती है। तीसरी जो चीज़ है वो काली मिर्च पीस कर शहद में मिलाकर सुबह नहार चाटें, इससे ज़रूर फ़ायदा होगा, खांसी ख़त्म हो जाएगी। सर्दियों के मौसम में काले तिल गुड़ के लड्डू बनाकर खाने से इससे दूर हो जाती है। यानी सर्दियों में जो मौसम जब आता है तो काले तिल, यानी सफ़ेद नहीं, काले तिल और गुड़ के लड्डू बनाकर जब आप खाएंगे तो खांसी में अफाका हो जाएगा। यह खुश्क खांसी जो है ये भी 4 इसके घरेलू टोटके हैं। इसको भी अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो खुश्क खांसी भी ख़त्म हो जाएगी। खुश्क खांसी में खजूर का इस्तेमाल बढ़ा दें। ये एक गले में खराश सी पैदा होती है जिससे ये खुश्क खांसी हो जाती है। अगर खजूर का इस्तेमाल करेंगे तो जो खराश वगैरह है जो गले में वो ख़त्म हो जाएगी, आपकी खुश्क खांसी ख़त्म हो जाएगी। बादाम में मुंह में रखें, गला तर रहेगा और खांसी ना होगी। खुश्क खांसी में गन्ने का रस पीने से खांसी ख़त्म हो जाती है, इससे अफाका होता है गन्ने का रस पीने से। मक्खन और मिश्री मिलाकर सुबह नहार मुंह इसको चाटना खुश्क खांसी के लिए बहुत मुफीद है। अगर इसको ये 4 जो टोटके हैं ये इसको इस्तेमाल करेंगे तो खुश्क खांसी भी ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।